नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीना सेवा चयन आयोग अर्थात यूपीएससी के द्वारा आज ऑफिशियल वेबसाइट पर वर्ष 2016 की कंप्यूटर ऑपरेटर्स प्रतियोगितात्मक परीक्षा और वर्ष 2019 की कनिष्ठ सहायक प्रतियोगितात्मक परीक्षा की लिखित परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के टाइपिंग टेस्ट की डेट से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी अर्थात आवश्यक सूचना जारी की गई है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है आवश्यक सूचना। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यूपीएससी द्वारा आयोजित होने वाली पीईटी की परीक्षा के लिए आप एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पर प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं पीईटी के एग्जाम की तैयारी के लिए, और इसके अतिरिक्त आरओ के एग्जाम की तैयारी के लिए और यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2021 की परीक्षा की तैयारी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करने के लिए आप एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पर सामान्य अध्ययन और करंट अफेयर्स के वीडियोस प्लेलिस्ट के माध्यम से उपलब्ध हैं। इसके अतिरिक्त आरओ के लिए टेस्ट सीरीज भी चैनल पर चल रही है, जिससे कि आप अपनी वास्तविक तैयारी को परख सकते हैं। तो एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं सामान्य अध्ययन की तैयारी के लिए और करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए। चलिए अब हम देख लेते हैं क्या है आवश्यक सूचना जो कि जारी की गई है यूपीएससी के द्वारा। देखिए, यह सूचना जारी की गई है, लिखा हुआ है आयोग के विज्ञापन संख्या 25 परीक्षा 2016 कंप्यूटर ऑपरेटर सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित कंप्यूटर ऑपरेटर के कुल रिक्त 79 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के उपरांत अगले चरण की अधिकारी प्रकृति के टंकण ज्ञान गति के परीक्षण हेतु अर्ह पाए गए 515 अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा आयोजित किए जाने संबंधी आयोग की सूचना संख्या, आगे सूचना संख्या लिखी हुई है, दिनांक 29 मई 2021 का संदर्भ ग्रहण करें। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है आयोग की उक्त सूचना के क्रम में प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत अगले चरण की अधिकारी प्रकृति के टंकण ज्ञान गति के परीक्षण हेतु अर्ह पाए गए समस्त 515 अभ्यर्थियों को इतर द्वारा सूचित किया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा दिनांक 21 जून 2021 को 2 पालियों, प्रथम पाली 10 AM से 1 PM एवं द्वितीय पाली 2 PM से 5 PM में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ में आयोजित की जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर समय भी दिया हुआ है टाइपिंग टेस्ट का और कि किस समय यह परीक्षा आयोजित होगी और डेट भी दी हुई है। इसके बाद लिखा हुआ है टंकण परीक्षा से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि तिथि परिवर्तन के संबंध में आयोग में प्रार्थना पत्र देने वाले उन्हीं अभ्यर्थियों को दिनांक 22 जून 2021 को परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा, जिसके कारण को उचित मानते हुए परीक्षा में सम्मिलित होने का सक्षम स्तर से आदेश अनुमोदन प्राप्त होगा। आगे लिखा हुआ है कि संबंधित अभ्यर्थी उक्त परीक्षा हेतु अपना प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट upsc.gov.in पर जाकर संबंधित लिंक पर क्लिक कर डाउनलोड कर सकते हैं। संबंधित अभ्यर्थियों को यह भी निर्देशित किया जाता है कि वे निर्धारित परीक्षा स्थल पर परीक्षा हेतु प्रवेश पत्र पर उल्लिखित तिथि एवं समय पर उपस्थित होना सुनिश्चित करें। इसके अतिरिक्त जो दूसरी आवश्यक सूचना जारी की गई है कनिष्ठ सहायक प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2019 से संबंधित, उसे हम देख लेते हैं। देखिए, यहाँ लिखा हुआ आयोग के विज्ञापन संख्या 4 परीक्षा 2019 द्वारा कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2019 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक के कुल रिक्त 1403 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के उपरांत अगले चरण की टंकण परीक्षा हेतु अर्ह पाए गए 13,954 अभ्यर्थियों की अगले चरण की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा आयोजित किए जाने संबंधी आयोग की सूचना संख्या, आगे सूचना संख्या लिखी हुई है, दिनांक 29 मई 2021 का संदर्भ ग्रहण करें। आगे लिखा हुआ आयोग की उक्त सूचना के क्रम में प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत अगले चरण की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा हेतु अर्ह पाए गए समस्त 13,954 अभ्यर्थियों को इतर द्वारा सूचित किया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा दिनांक 23 जून 2021 से 28 जुलाई 2021 तक प्रतिदिन 2 पालियों, प्रथम पाली में 10 AM से 1 PM एवं द्वितीय पाली में 2 PM से 5 PM में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ में आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर डेट्स भी दी हुई है, किन डेट्स में आयोजित होगी और किस समय आयोजित होगी टंकण परीक्षा अर्थात टाइपिंग टेस्ट। ओके, आगे लिखा हुआ है टंकण परीक्षा से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि तिथि परिवर्तन के संबंध में आयोग में प्रार्थना पत्र देने वाले उन्हीं अभ्यर्थियों को दिनांक 29 जुलाई 2021 को परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा, जिसके कारण को उचित मानते हुए परीक्षा में सम्मिलित होने का सक्षम स्तर से आदेश अनुमोदन प्राप्त होगा। आगे यहाँ पर जानकारी दी हुई है कि संबंधित अभ्यर्थी उक्त परीक्षा हेतु अपना प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट upsc.gov.in पर जाकर संबंधित लिंक पर क्लिक कर डाउनलोड कर सकते हैं। संबंधित अभ्यर्थियों को यह भी निर्देशित किया जाता है कि वे निर्धारित परीक्षा
स्थल पर परीक्षा हेतु प्रवेश पत्र पर उल्लिखित तिथि एवं समय पर उपस्थित होना सुनिश्चित करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप में से जिन अभ्यर्थियों ने भी यह परीक्षा दी थी और लिखित परीक्षा में आप सफल हुए थे, तो यह आवश्यक जानकारी आपके लिए आवश्यक सूचना जारी की गई है UPSSC के द्वारा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके अतिरिक्त यदि आप PET और RO ARO के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।